काइंडली ऑल ऑफ यू, भक्ति काइंडली म्यूट योर सेल्फ। ओके, सो टुडे वी विल डिस्कस विद एरर एनालिसिस। सी नो व्हाट इज एरर एनालिसिस। सी व्हेनेवर वी टेक एनी रीडिंग, सी देयर इज ऑलवेज एरर इन रीडिंग। There's always error in reading. So today we'll discuss that how to minimize error while we are taking the reading. What can be the reason behind our error? Because we have done experiment in physics, right? I think in 10th class, can you list down the experiment which you did in your 10th class? I discuss as per that. Can you list down the experiments which you did in your 10th class physics experiment? What all experiments you all did? You did lens. Okay, any other experiment you all did? How many of you did Ohm's law? You did Ohm's law? Calculating voltage, right? You all did. Okay, how many of you got many times incorrect reading? How many of you got many times incorrect reading? Then after taking guidance from teacher and understanding that yes, line is never straight, always a problem. Even in lens, mathematically, if you do something else comes in lens, something else comes. And many times after performing again and again, you get actually correct output when you learn how to do it. Right? Sometimes instrument is not only correct. Sometimes ammeter or voltmeter only is faulty. Sometimes we are not able to read the value from ammeter and voltmeter. Many students don't know how to read. Sometimes there is fluctuation from sources also, right? Like government supply, that voltage only is fluctuating. So if we take same resistance and we calculate voltage, before suppose I got 8 volt, again I take for same thing I get 7 volt, and I am confused how this voltage is saving. Okay, you want me to speak loudly? Okay, now is my voice clear? How many are able to clearly hear? How many of you are able to hear clearly? But I'll try to increase more loud, speak more loud. So see, so what happens now, Abel? Okay, so usually what happens, see, whenever we take a reading in physics means experiments. Whenever we take reading, this reading has some errors. So today we'll discuss topic error analysis. Okay, now what are we doing today or discussing? Accuracy, precision. This we will discuss today. What is accuracy? What is precision? There are errors. This is one part. Other part is what is error, types of error measurement, least count error, addition. Addition mistake. Okay, you are telling sometimes you do wrong addition. Yes, sometimes we take wrong sign. 1 by V minus 1 by U equal to 1 by F. Sometimes we take sign wrong. Instead of negative, we take positive. Sometimes we put plus. Sometimes we don't know how to take LCM. Relative error, percentage error, and combination of error. This is one part. And third part is significant figures and rounding off. Okay, now, what is accuracy and what is precision? We start with this. Okay, now, what is accuracy and what is precision? See, accuracy means, see, there are two values. One is measured value, which I measure with the help of experiment. Second is actual value or real value. See, what is accuracy? How close is my measured value How close is my measured value with or to the actual value? That is accuracy. जितना ज्यादा value close होगा, जितना ज्यादा value close होगा, उसको क्या बोलेंगे हम? Accuracy बोलेंगे. अब देखो, जब हम experiment करते हैं,
जब हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो हम एक एक रीडिंग नहीं लेते हैं, वी टेक मल्टीपल रीडिंग्स, वी टेक एटलीस्ट 6 to 8 रीडिंग्स, राइट? व्हेन वी टेक मल्टीपल रीडिंग्स, सो ऑल रीडिंग्स विल गिव डिफरेंट वैल्यू, राइट? सो व्हेन हाउ क्लोज, व्हाट इज प्रिसीजन, हाउ क्लोज आर माय रीडिंग्स, रीडिंग मीन्स मेजर्ड वैल्यू टू ईच अदर. आई गिव यू एग्जाम्पल. सपोज आपने किया ओम्स लॉ, राइट? यू हैव डन ओम्स लॉ. सपोज आर की वैल्यू, सपोज आर की वैल्यू है आपकी 6, आप मेजर करते हो, चलो आप 5 रीडिंग लेते हो, 1, 2, 3, 4, 5. नाउ इफ माई रीडिंग कम्स लाइक 7, 8, 7.5, 8.2, 6.5, this is one. Other reading comes, again I am taking one set of instrument, voltage and ammeter. Main agar ek alag pair of instrument leta hu, voltage and ammeter, and I again put 6 ohm, again I calculate readings, I'll get 6.8, 6.9, 6.5, I get 6.4, I get 7.1. If we go with definition, accuracy means क्या, मेरी जो readings है वो actual value के कितने पास है. तो अगर आप carefully देखोगे तो ये readings क्या है, more accurate है, more accurate. Why? Because they are very close to my actual reading. And if you see how close am I reading to each other, if you see these all readings are very close to each other. देखो यहाँ पे एक 7 है तो एक 8 है, एक 6.5 है, एक 8.2, एक 7.5 है. तो readings क्या है, बहुत दूर दूर है एक दूसरे से. तो ये क्या हो जाएगी, precision इनका less होगा. And इन readings का क्या होगा, more precision. Now sometimes what happens, accuracy can be good but precision can be less. Okay, ye concept ab kitno ko samajh mein aaya abhi tak, how many understood this concept? I'm going very slowly. How many understood this concept? Easy, right? Now let's, I'll give you one more example. Now suppose my actual value is equal to 10 and my measured value are 11, 12, 13, 10, 9. These are my measured value. My other readings, pair of readings are, this is with one instrument, second instrument my values are coming 14, 14.1, 14.2, 13.9, 13.8. This is first, this is second. Okay, I ask you a question. These are measured values, right? Out of these two, this is one and this is two, which one is more accurate? Which one is more accurate? Which readings are more accurate? One or second? Which reading is more accurate? एक्यूरेट मतलब क्या, एक्चुअल रीडिंग के कितने पास है, इनमें से कौन सी एक्चुअल रीडिंग के पास है. फर्स्ट वन इज क्लोज. सी एक्चुअल रीडिंग 10 है, मेजर्ड रीडिंग क्या है 11, 12, 13, 10, 9. दे आर मोर क्लोज, राइट? डिफरेंस कितना है, इसका डिफरेंस 1 है, इसका डिफरेंस 2 है, इसका डिफरेंस 3 है, इसका डिफरेंस 0 है, इसका डिफरेंस 1 है. फर्स्ट वन, बिकॉज how my measured value is close to actual value, that is known as accuracy. Okay, now in dono mein se kaun si precise hai, pehli ya dusri precise hai. Kyun? Meri sari readings aapas mein kya hai, close hai. See, when measured value are very close to each other, then it is known as more precise.
ठीक है, सो दिस इज मोर प्रिसाइज एंड दे आर मोर एक्यूरेट। ओके, कितनों को ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया? प्रिसाइज मींस प्रिसाइज मींस मेरी जो रीडिंग से आपस में कितनी क्लोज है। देखो ये रीडिंग्स में कितना डिफरेंस है, पहली दो रीडिंग में 0.1 का, इन डिफरेंस में 0.2 का, इसमें 0.3 का, इसमें 0.1 का। अब देखो इन दो रीडिंग में कितना फर्क है, एक, इन दो में एक, इन दो में तीन, इन दो में एक। देखो इसमें रीडिंग्स में ज्यादा डिफरेंस है, इधर रीडिंग्स में कम डिफरेंस है। जब रीडिंग्स में कम डिफरेंस होता है, जब रीडिंग्स प्रिसाइज वैल्यू से नहीं, प्रिसाइज मतलब कितना कम डिफरेंस है रीडिंग में, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कितना कितना न्यूमेरिक वैल्यू ज्यादा है, प्रिसाइज मींस कितना रीडिंग आपस में क्लोज है, हाउ मच रीडिंग्स आर क्लोज टू ईच अदर। आई टेक वन मोर एग्जाम्पल, आई टेक वन मोर एग्जाम्पल ऑफ प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी। चलो ठीक है, सपोज आई टेक टू रीडिंग्स, वन रीडिंग, सपोज दिस क्लॉक, एक्चुअल टाइम इज 12 o'clock, माई क्लॉक वन, दिस इज माई क्लॉक वन, दिस इज माई क्लॉक टू, एक्चुअल टाइम इज 12 o'clock, माई क्लॉक वन इज गिविंग टाइम 12:01, 12:02, 12:03, दिस डे वन 12:12:01 बताता है, डे टू में 12:12:02 बता रहे हैं, डे थ्री में 12:12:03 बता रहे हैं, चौथे दिन 12:11:58 बता रहे हैं। ये मेरी पहली क्लॉक है। दूसरी क्लॉक 12 को क्या बता रही है, देखो डे वन 12:05, डे टू 12:06, डे थ्री 12:05, डे फोर 12:05। ओके बताओ, अब देखो अगर आप ध्यान से देखो, एक्चुअल टाइम 12 बज रहा है, पहले दिन 1 मिनट का एरर है, 1 मिनट एरर, दूसरे दिन कितना एरर है, 2 मिनट का एरर है, तीसरे दिन 3 मिनट का, चौथे दिन कितने मिनट का, फिर 2 मिनट का। अरे क्लॉक टू देखो, पहले दिन 5 मिनट्स, दूसरे दिन 6 मिनट्स, तीसरे दिन 5 मिनट्स, चौथे दिन 5 मिनट्स। अगर आप ध्यान से देखोगे तो एरर किस में ज्यादा है, क्लॉक टू में, क्लॉक वन में एरर कम है। जब कम एरर होता है उसको मोर एक्यूरेट बोलते हैं। व्हेन द एरर बिटवीन मेजर्ड वैल्यू एंड एक्चुअल वैल्यू इज लेस, देन माय इंस्ट्रूमेंट इज कॉल्ड एज मोर एक्यूरेट। आया समझ में? अब देखो, अब प्रिसाइज, अब देखो इन रीडिंग्स में देखो बहुत क्लोज है, इन सब रीडिंग्स में 1 मिनट का ही डिफरेंस है। देखो 5 से 6, 5, 5, इन रीडिंग्स में कितना डिफरेंस है, इन रीडिंग में एरर में ज़्यादा डिफरेंस है, 2 मिनट का भी डिफरेंस हो रहा है, इवन 2 मिनट्स। एंड अगर आप आपस में देखो तो ये 12:01 बता रहा है, 11:58 तक जा रहा है, टोटल कितना डिफरेंस है 3 का, ये 12:03 जा रहा है, इसमें कितना डिफरेंस है 5 मिनट का। तो इसमें रीडिंग्स में काफी ब्रॉड रेंज है, देयर इज अ लॉट ऑफ ब्रॉड रेंज, बट इफ यू सी हियर द रेंज इज लिमिटेड टू 0.5 एंड पॉइंट्स लाइक 1 मिनट, 5 मिनट, 6 मिनट्स, सो दिस इज मोर प्रिसाइज। क्लॉक कंपेयर, इफ यू डोंट कंपेयर क्लॉक वन एंड टू, देन क्लॉक वन इज हाई प्रिसीजन। सी एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन कंपेयरिंग कंपेरिजन नहीं होगा। अब बोले एक मोटा एक पतला है, तो कैसे पता चला कौन मोटा है कौन पतला है, आप कंपेयर करोगे ना। अब सपोज देखो ये सत्यम है, ठीक है, ये
विनय है, ये राहुल है। अब सत्यम बड़ा है या छोटा है, अब डिपेंड करते हैं, राहुल के कंपैरिजन में सत्यम बड़ा है, विनय के कंपैरिजन में सत्यम छोटा है। तो दिस एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन हाउ वी सी व्हेन वी कंपेयर टू इंस्ट्रूमेंट्स। प्रिसीजन कैसे हाई है, प्रिसीजन इफ यू कंपेयर टू क्लॉक टू, क्लॉक वन का प्रिसीजन कम है। आ रहा है सत्यम समझ में? कुछ बोलो भाई। ओके गुड, तो आई होप यू अंडरस्टूड एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन। ओके, कितने स्टूडेंट को ये समझ में आ गया एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन? जो ये टॉपिक्स है ना, ये ऐसे टॉपिक्स है जिसमें आपको बहुत दिमाग से न्यूमेरिकल लगाने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूले याद करने की जरूरत नहीं है। जब ये क्वेश्चंस आपको मेंस में और नीट में आते हैं तो आपको तो इट्स लाइक बोनस मार्किंग, बस थोड़ा दिमाग से समझना है। इट्स वेरी स्कोरिंग एक्चुअली, एटलीस्ट आपको बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस नहीं करनी पड़ेगी, कोई एरर मिस्टेक नहीं होगा। सो प्लीज टेक दिस सीरियसली, क्योंकि इससे भी क्वेश्चंस आते हैं, इवन एक्यूरेसी प्रिसीजन से क्वेश्चंस आ जाते हैं। ओके, आई विल गिव यू टू रीडिंग, टू टू क्वेश्चंस, यू टेल मी करेक्ट आंसर। ओके ओके, सपोज माई लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट इज, माई लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट इज 10 मीटर। आई हैव स्केल वन, आई हैव स्केल टू, आई एम टेकिंग वैल्यूज। ठीक है, फर्स्ट फर्स्ट रीडिंग कम्स 10.1, सेकेंड कम्स 10.2, 10.5, 9.6, 9.7, दिस फर्स्ट पेयर ऑफ रीडिंग। सेकेंड पेयर ऑफ रीडिंग इज 11, 11.5, 9.5, 6, सॉरी 9.6, 8। ओके, कौन सी वैल्यू एक्यूरेट है एंड कौन सी प्रिसाइज है? Which readings, this is first reading, this is second reading. Which pair of reading or which pair of measured value is more, first one is accurate. See, first one is accurate. Which is more precise? स्केल टू प्रिसाइज है, स्केल वन प्रिसाइज है? स्केल वन, इसकी रीडिंग्स देखो ना, कितना डिफरेंस है मैक्सिमम एंड मिनिमम रीडिंग। सी, मिनिमम 9.6 है, मैक्सिमम 10.1 है, रेंज कितना है, सॉरी 10.5 है, कितना रेंज है इसका? इसका रेंज कितना है? इसका रेंज है 9 का, 0.9 का रेंज है। इसका देखो 8 से 11, 11.5 जा रहा है, कितना ही है, 2.5, कितना बड़ा रेंज है। रीडिंग से बहुत बड़ा रेंज है ये, इसका रीडिंग से बहुत कम रेंज है। तो ये प्रिसाइज भी बने, एक्यूरेट भी बने। कितनों को समझ में आया? देखो, जरूरी नहीं है कि पहला अगर एक्यूरेट हो गया तो दूसरा प्रिसाइज होगा, एक दोनों हो सकते हैं। ठीक है, चलो ठीक है, एक और क्वेश्चन। सपोज ये स्केल टू का 3.5 है, सी कितना बड़ा रेंज है। सपोज मैं मास कैलकुलेट करता हूँ, मास कैलकुलेट करता हूँ। अब देखो 50 kg मास है, मैं पहली मशीन से कैलकुलेट करता हूँ दूसरी मशीन से। पहली मशीन बोल रही है 51, 52, 54, 56, 59। दूसरी बोल रही है 64, 63, 64, 62, 61। बताओ तो कौन सी एक्यूरेट है एंड कौन सी प्रिसाइज है? मरवाया गया मैं। मैसेज आ दो, लर्न टू करनी। चार्ज है ना?
इसका नेट चल, कोई नेट तो कनेक्टेड है। रियलमी सी थ्री यहाँ पे? हाँ हाँ चल रहा है, चल रहा है, बैटरी कितना है? चलेगा 2 घंटे चलेगा। ओके स्टूडेंट्स, सॉरी लाइट वेंट, आई विल ट्राई टू यूज। ठीक है, सो आई हैव कनेक्टेड हॉटस्पॉट, बिफोर आई वाज यूजिंग वाईफाई। प्लीज लेट मी नो, इज माय ऑडियो क्लियर, इज माय वॉइस क्लियर, इज माय वॉइस क्लियर? यस प्रभु। ओके गुड, प्लीज लेट मी नो इन केस माय वॉइस इज नॉट क्लियर, बिकॉज आई हैव कनेक्टेड हॉटस्पॉट, देयर इज पॉसिबिलिटी दैट इन बिटवीन नॉइस में वॉइस में नॉट कम। सी नाउ, फर्स्ट वन इज एक्यूरेट, ओके, सेकेंड वन इज प्रिसाइज। हाउ? बिकॉज इट इज मोर क्लोज टू एक्चुअल वैल्यू, दिस इज एक्चुअल वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू इज 50 एंड दिस इज माई मेजर्ड वैल्यू। देखो एक्चुअल वैल्यू मेजर वैल्यू में कितना डिफरेंस है, 9 तक का मैक्सिमम डिफरेंस आ रहा है और बाकी 1, 2, 4, 6, 9। इफ यू सी हियर द डिफरेंस इज वेरी हाई, 14 मैक्सिमम एंड मिनिमम 11, सो दिस इज मोर एक्यूरेट। बट इफ यू सी द वैल्यूज आर वेरी क्लोज टू ईच अदर, सीन वैल्यूज आर वेरी क्लोज टू ईच अदर, सो दिस इज मोर प्रिसाइज। ओके, ये कॉन्सेप्ट सबको समझ में आ गया? किसी को कोई डाउट? If you understood, please type 1. Anyone has doubt, please type 0. Ask me. No doubt? Very good. Okay, now. Let's go to next question. Sorry. Okay, here 4 reading. Now your goal is, suppose Atharv is there, Atharv. Atharv Pawar. Now there are 4 readings. 1, 2, 3, 4. Now you see all these 4 readings. Goal is to, Atharv is to put what arrow here. You plane an arrow. You have to mark arrow and hit at this point. Okay, let's come to, now we have to see accuracy and precision. Okay, I ask you, what do you say about accuracy of A? Good or bad? Good or bad? First one, bad. See, the readings are going so far. Accuracy is bad. What is precision? Precision also worst. After some practice, Atharv comes to this level. See now, if you see second one, accuracy. How is accuracy? Bad. But what is precision? Precision is good. Why? Because all are close to each other. See, always remember, if anyone asks you, okay, first I'll first solve this, then we'll go to this. Okay, third one. Accuracy is and precision. See, accuracy is good, but if you compare, precision is not that much good. Precision is bad. See, this is worst. If you compare one and third, accuracy and precision both are good. But if you see second and third, precision is good in second. Precision is good in second. But accuracy is good in third. But if you see fourth, both are fine, right? Accuracy is good. Very good. And precision also is very good. Okay, now I ask you a question.
Okay, how many understood this all four? I hope now you're getting clarity. Athar became professional. Very good, Athar. Okay, all of you understand. Okay, now I ask you a question. 2 and 3, out of these two, which one you will prefer? One is more precise. One is more accurate. You will prefer this. Third one नहीं, second one. Why? Because इसको यहां लाने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, मगर इसको यहां लाने में बहुत मेहनत लगेगी. Are you understanding? अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं. Let's study Ohm's law. अब देखो ये प्रॉब्लम कब आती है. Why this problem comes? Suppose देखो मेरा ये रेजिस्टेंस है, मैंने बैटरी लगाई, मैंने एमीटर लगाया, मैंने वोल्ट मीटर लगाया. ऐसी लगाते हैं कि नहीं? क्या मेरा फिगर सही है? कुछ गलत तो नहीं है इसमें? यू आर वेरी इंटेलिजेंट. सही है, ठीक है. अब देखो सपोज मेरा वोल्ट मीटर, मैंने ध्यान नहीं दिया. वोल्ट मीटर कैसा होना चाहिए? वोल्ट मीटर 0 से स्टार्ट होना चाहिए. 1, 2, 3, 4, 5. अब मेरा वोल्ट मीटर 0 की वजह, स्टार्ट होने की वजह, बाय मिस्टेक उसका नीडल 1 पे ही रहता है. ये एरर है एक. तो मेरा क्या होगा आंसर? जो मेरा आंसर आएगा, जो भी आंसर आएगा उसमें एरर रहेगा कितना? 1 का. मतलब कुछ इस टाइप की वैल्यूज आएगी, एक्चुअल वैल्यू से थोड़ी दूर. ठीक है, मैं बहुत इजीली प्रॉब्लम क्योर कर सकता हूं. हाउ आई कैन क्योर दिस प्रॉब्लम वेरी इजीली? बिकॉज आई जस्ट नीड टू करेक्ट दिस एरर एंड दिस जीरो शुड कम हियर. सी, पूरी की पूरी रीडिंग्स मेरी यहां शिफ्ट हो जाएंगी. बट इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें इज नॉट ओनली प्रॉब्लम विथ वोल्ट मीटर, इसमें और बहुत प्रॉब्लम्स है, इसलिए वैल्यूज नहीं आ रही है. जब मेरे सारे इंस्ट्रूमेंट्स ठीक है, अब देखो हो सकता है एमीटर वोल्टमीटर दोनों में प्रॉब्लम है. तो कभी वोल्टमीटर ठीक चल रहा है, एमीटर ठीक चल रहा है तो यहाँ आ गई. वोल्टमीटर एमीटर दोनों गड़बड़ तो यहाँ आ गई. एक गड़बड़ तो इधर आ गई. कभी वोल्टेज फ्लक्चुएशन हो गया तो इधर आ गया. तो इस केस में क्या होता है, रीडिंग्स इसको एक्यूरेट को प्रिसाइज करना बहुत टफ है, बट प्रिसाइज को एक्यूरेट करना बहुत ईजी है. ये क्वेश्चन आ चुका है. How many understood this question? Okay, Athar, I'll explain. Abhay, I will explain again. Once more. ठीक है, आपको मैं एक अच्छा एग्जाम्पल देता हूं. चलो क्लॉक है मेरी, क्लॉक. I have a clock. क्लॉक का टाइम क्या है? 12 PM एक्चुअल टाइम होना चाहिए. मेरी एक क्लॉक क्या दे रही है? 12:05, 12:06, 12:07, 12:08, 12:09. और दूसरी क्लॉक दे रही है 12:20, 12:20, 12:21, 12:20, 12:21. आया समझ में क्वेश्चन? I draw here only, आपके फिगर देख के समझ में आएगा. एक क्लॉक वन है, टाइम दे रही है 12, टाइम 12 ओ क्लॉक हो रहा है एक्चुअल. क्लॉक वन दे रही है 12:20, 12:20, 12:21, 12:20, 12:21. क्लॉक टू दे रही है कोई 12:05, अगले दिन 12:06, अगले दिन 12:08, फिर 12:09, 12:10. बताओ इसमें से आप कौन सी क्लॉक यूज करोगे, पहली या दूसरी? यू ओनली टेल.
फर्स्ट वन क्यों? अगर मेरी क्लॉक है, इसमें प्रॉब्लम क्या है? उसका नीडल गड़बड़ जगह पे, बस नीडल को मैं उठा के, बस मैं नीडल को उठा के शिफ्ट कर दूं। एनालॉग क्लॉक देखिए आपने, या आपने डिजिटल क्लॉक को भी एक बार कर दिया, फिर ये नहीं बिगड़ेगी, फिर ये नहीं बिगड़ेगी, ये अपनी पोजीशन पे ही रहेगी। ये 12 पाथ है पहले दिन, इसको मैंने 12 कर दिया, फिर ये बिगड़ जाएगी, क्योंकि इसमें बिगड़ने की चांसेस बहुत है। सो एवरी डे आफ्टर एवरी 2-3 डेज आई हैव टू चेंज द रीडिंग अगेन एंड अगेन। इसमें क्या है, मैंने अगर एक बार इसको करेक्ट कर दिया, फिर ये नहीं बिगड़ेगी। आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस एग्जाम्पल? आर यू अंडरस्टैंडिंग? हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस एग्जाम्पल? सो दिस इज वॉट एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन इज। सो एक्चुअली बेस्ट इंस्ट्रूमेंट वो होता है जो एक्यूरेसी प्रेसिजन दोनों को रिड्यूस कर दे, एक्यूरेसी भी अच्छी रहे उसकी एंड उसका प्रेसिजन भी अच्छा रहे। ओके, सो दिस इज फर्स्ट टॉपिक, आई होप यू अंडरस्टूड। सो नाउ दिस इज ऑल यू ऑलरेडी टोल्ड, एक्यूरेसी इज हाउ क्लोज माय एक्चुअल वैल्यू एंड मेजर्ड वैल्यू टू ईच अदर। एक्चुअल वैल्यू एंड मेजर्ड वैल्यू कितने क्लोज है, ये एक्यूरेसी है। प्रेसिजन इज हाउ क्लोज आर माय मेजर्ड वैल्यू टू ईच अदर, दिस वन एंड दिस वन। ओके, नाउ लेट्स कम टू नेक्स्ट टॉपिक। सी, जब आप कोई रीडिंग लेते हो, आप रीडिंग लेते हो कभी भी, व्हेनेवर यू टेक अ रीडिंग देयर आर सिग्निफिकेंट फिगर्स। आई गिव यू एग्जांपल, Suppose this is my scale, this is 0 to 15, this is 1, like it is going, this is 2, this is 3, and then it goes to 15. In between you have 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7. Like this my scale is. Here suppose it is 14, this is 14. Now suppose I want to measure a length. See now, suppose my value comes, I make it more clear, this 14 to 15, suppose this 14 to 15 in my scale, this in between. Suppose my length of an object is this, between somewhere here, this 14.1, 14.2, 14.3, 14.4. Okay, now which value you will take? Which value you will take? 14.3 or 14.4? You can take any as per your choice, right? Agar teen aur char ke beech mein, then you can take 14.3, iske thode pass mein hai, iske thode dur mein, to aap 14.3 le loge. Similarly, agar koi object hai, aapki length aisi hai, यहां पे है, तो आप ले लो क्या 14.8 ले लोगे या 14.9 ले लोगे। अब देखो ना, व्हाट आर द सिग्निफिकेंट फिगर्स? सिग्निफिकेंट फिगर्स वो फिगर्स है जो मुझे 100% पता है सही है। देखो 14 मुझे पता है सही है, सिमिलरली इसमें भी, ये वाले केस में आई नो 14 इज करेक्ट। बच्चों लास्ट फिगर है, आई डोंट नो वेदर इट इज करेक्ट, इट मे बी करेक्ट एंड मे नॉट बी करेक्ट, राइट? लास्ट फिगर मे बी करेक्ट एंड मे नॉट बी करेक्ट। यहां तक समझ में आ रहा है? यहां तक कितनों को समझ में आया? इट मे बी करेक्ट, इट मे नॉट बी करेक्ट। सो सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या बोलता है? माय करेक्ट वैल्यूज, नंबर ऑफ करेक्ट, आई कैन से डिजिट्स और नंबर्स
and one uncertain. This is called uncertain. It can be, it cannot be. Why it can be? Suppose मेरा object का length dot इतना है, तो I can write 14.3. इसमें क्या है, तीनों मेरी, ये मेरी करेक्ट डिजिट है और दिस इज ऑल्सो माई करेक्ट डिजिट और करेक्ट नंबर. बट इफ समथिंग लाइक दिस एंड आई राइट 14.3, सो दीज टू आर करेक्ट बट दिस इज नॉट करेक्ट. सो वॉट इज सिग्निफिकेंट नंबर्स? इट इज नंबर ऑफ करेक्ट नंबर्स प्लस प्लस वन अनसर्टेन नंबर. ओके, कितनों को ये समझ में आ गया? सो इफ आई टेक 14.3, सो सी दीज टू आर करेक्ट नंबर, दिस वन इज अनसर्टेन, हो भी सकता नहीं भी हो सकता. तो मेरे सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हो जाएंगे? तीन हो जाएंगे. हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट? आया? ओके, नाउ लेट्स गो टू मोर एडवांस कॉन्सेप्ट. सी सपोज आई टेक अ इंस्ट्रूमेंट ऑन वर्नियर कैलिपर. If I go to instrument vernier caliper, now what is vernier caliper? It even divides 1 millimeter also into 10 parts. Suppose this is my 14, this is my 14.1. Vernier caliper even divides this into 10 parts. Now suppose I measure this value. The length of object is here, AB is this. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Now what will be my length AB? It will be 14 point... Sorry, 1.4 See, 1.4 and 1.5. I am dividing 1.4 and 1.5 into 10 parts. Even if I am dividing that into 10 parts. If I now take AB, what will be value of length AB? It will be 1.44 or 1.45. I am dividing 1.4 and 1.5. ये मेरा scale था, normal scale. उसमें 1 में divisions रहते हैं, 1 से 2 में. ये 1.1, 2, 3, 4. अब मैं ये एक डिवीजन को, और ये 5, अब मैं ये एक डिवीजन को 10 पार्ट्स में डिवाइड कर रहा हूँ. ये किसकी हेल्प से कर रहा हूँ मैं? वर्नियर कैलिपर की हेल्प से. वर्नियर कैलिपर क्या करता है? जो मिलीमीटर का डिवीजन है, जो मिलीमीटर का डिवीजन है, उसको भी 10 पार्ट्स में डिवाइड कर देता है. उसको भी 10 पार्ट्स में डिवाइड कर देता है. नाउ इफ आई कैलकुलेट द लेंथ विद द हेल्प ऑफ वर्नियर कैलिपर, व्हाट वैल्यू आई विल गेट फॉर दिस? I can get either 1.44 or I can get 1.45. See, nanometer you cannot take. Nanometer to bahut chota value ho jayega. I have not come to that point till now. Aapko pura wo list padhana hai dimensional ka. I'll teach you that. But my purpose is to teach something else. Similarly, if you see these two values, 1 and 4, they are correct digit, correct number. But this is what? This is uncertain. This is uncertain. This is uncertain. So, now my number of significant figure will be 1 and 4 will become 2 and this 5 will become 1 equal to 3. How many understood this concept? Anyone who could not understand? Correct? Okay. Now,
I take one more example of vernier caliper. Then I'll tell you how to calculate significance. Now, one more example of vernier caliper. See, now suppose this is 10.4 to 10.5. This is my main scale. My main scale is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. In between also there are division, 10.1, 10.2, 10.3, 10.4, 10.5, like this. I take this 10.4 and 10.5, and vernier caliper divides this into more 10 parts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, like this. Suppose the length of object is between these two. Can you tell me what will be the value AB? What will be AB? And can you tell me number of significant figures? What will be the value of AB? 10.46 or 10.47, depends. लेकिन क्या करोगे आप इसको predict करोगे? But you cannot, but this is not accurate. Okay, correct digits कितनी है? 3 है. Correct digits 3 है. 6 is what? 6 is uncertain. It can be or it cannot be. So 3 plus 1 becomes 4. The number of significant figures becomes 4. आ रहा है समझ में ये? ओके, वर्नियर कैलिपर कितने बच्चों ने सुना था पहले भी? हाउ मेनी ऑफ यू हर्ड वर्नियर कैलिपर बिफोर आल्सो? यू हर्ड? ओके, यू अंडरस्टूड वर्नियर कैलिपर क्या करता है? वर्नियर कैलिपर क्या करता है? और रीडिंग्स को एक्यूरेट कर देता है. इट गिव्स मोर एक्यूरेसी टू रीडिंग्स और क्लोज. ओके, स्क्रू गॉज पता है? स्क्रू गॉज क्या है? वर्नियर कैलिपर का भी से एडवांस वर्जन. आई टेल यू हाउ. देखो, नॉर्मल स्केल है ये, मेरा नॉर्मल स्केल है. ये क्या है मेरा? सपोज 10 है और ये 11 है. अब देखो इसका ये क्या हो जाएगा? 10.1, 10.2, 10.3 ऐसे चलेगा. ठीक है, अब देखो इस स्केल का लीस्ट काउंट क्या है? लीस्ट काउंट क्या होता है? जो सबसे स्मॉल वैल्यू मैं मेजर कर सकता हूं स्केल से. व्हाट इज द स्मॉलेस्ट लेंथ विच आई कैन स्केल मेजर विद द स्केल? 1 मिलीमीटर, राइट? अब मैं क्या करूंगा, वर्नियर स्केल क्या करेगा? इसको जूम करेगा 10.4 और 10.5 को. दिस इज 10.4, दिस इज 10.5. ये मेरा क्या हो जाएगा? वर्नियर स्केल. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. तो वर्नियर स्केल क्या करेगा? इसको जूम करेगा. अब ये क्या हो जाएगा? अब इसका लीस्ट काउंट क्या होगा? अब ये कितना मेजर कर सकता है? ये कर सकता है 0.1 मिलीमीटर. 10.4, 10.41, 10.42, 10.43, 10.44, 10.45, 10.46, 10.47, 10.48, 10.49, 10.5. So, सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू कितना रीड कर सकता है? ये हो गया 0.1 मिलीमीटर. ये था 1 मिलीमीटर. अब होता है स्क्रू गॉज.
स्क्रू गॉड इसको एक्सपेंड कर देगा 10.45 और 10.46 को। कैसे? अब ये कैसे करता है दैट आई विल एक्सप्लेन यू इन सम अदर क्लास, बट अब ये कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करो। ठीक है, अब देखो स्क्रू गॉज क्या करेगा, ये हो जाएगा 10.46। अब इसमें 10 डिवीजन, दिस विल बी व्हाट 10.451, 10.452, 10.453, ऐसे करके 10.454, 10.455, 10.456, 10.457, ऐसे करके आएगा 10.46। ठीक है, नाउ इफ आई टेक अ लेंथ, आई आस्क अ क्वेश्चन नाउ, इफ आई टेक अ लेंथ ए बी, इफ आई टेक लेंथ ए बी, ओके इसकी वैल्यू आपके, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ दिस ए बी, कैन यू टेल मी द वैल्यू, टेन पॉइंट फोर फाइव, आइदर यू कैन टेक फोर और 10.455, ओके व्हाट विल बी द सिग्निफिकेंट फिगर्स, सी दीज आर द करेक्ट नंबर्स विच इज फोर एंड दिस वन इज अनसर्टेन, कैन बी और कैन नॉट बी फाइव, ओके व्हाट इज द लीस्ट काउंट, What is the least count? What is the least count? What is the least count of screw gauge? What is the least count of screw gauge? देखो दो readings के बीच में कितना difference है? 0.001 millimeter. Are you understanding? Yes, correct. So now I'll give you one more explanation or better understanding. Wait. Okay, is red color visible properly? Is red color visible properly? Visible? Okay. Okay, very good. So ठीक है, मोस्टली 11th में आपको प्रैक्टिकल भी रहता है स्क्रू गॉज वर्नियर कैलिपर और ये सब। ओके नाउ येलो इज बेटर, एक्चुअली व्हाई आई एम नॉट यूजिंग येलो बिकॉज आई वांट टू टेल समथिंग एल्स, वैसे येलो येलो हो जाएगा, आई सी सम अदर कलर, वाइट इज नॉट देयर, हाँ है, वेरी गुड, वाइट इज देयर, यस वेरी गुड, ओके आई विल यूज वाइट। ओके नाउ suppose I take object AB, here also already I have taken AB, I take XY, same object I take here XY, wait suppose I take object XY, X, Y. It is from 10 to between 10.4 and 5. Now if 10.4 and 5, I can explain with the help of vernier caliper. Suppose this comes like this, XY. Similarly here also XY comes. This is internal part here of XY. Again, this part, internal parts come somewhere here. So if you see here, if I just use main scale, my reading will be what? My reading will be
10.4. But if I use main scale and vernier scale both, my reading will be what? 10.45. But if I increase even my vernier scale and if I use what? Screw gauge, what will be my reading? 10.455. So how by using vernier scale and screw gauge my readings are getting better values? I hope you understood this whole concept. Okay, Satyam, बहुत बड़ा आंसर है क्या है ये 10.456789? Okay, if you understood this concept, please type one. In case अगर आपका स्कूल खुलता है, अगर खुलता है तो आपको ये एग्जाम में ये आपको प्रैक्टिकल में करने को मिलेगा. वर्नियर स्केल एंड स्क्रू गॉज नहीं खुलता है तो फिर ऐसे थ्योरेटिकली पढ़ना पड़ेगा. क्या कर सकते हैं. चलो नाउ लेट्स ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है, ये हमने सब डिस्कस कर लिया. ओके अब हम सिग्निफिकेंट फिगर्स कैसे काउंट करते हैं. अगर मुझे कोई वैल्यू दी है, देखो ऑलवेज रिमेंबर वेन एवर आई हैव एनी डेटा और मेजर्ड वैल्यू. Whenever I have any measured value, suppose I have a measured value. Which I measured with the help of vernier calipers, screw gauge, and all these things. So whenever I get a measured value, I can calculate significant figures by some method. Now see, all non-zero numbers are significant. Suppose 1, 2, 3. 4, 5. 1, 2.456. 1, 2, 8, 6. These all are significant. So if you see the number of significant here are 5. The number of significant figures here are 5. The number of significant figures here are 4. Right? Pehla point. Second, zero appearing between two non-zero numbers are significant. Example, 12035, 12.012. Then this zero, which is between two non-zero numbers, is also significant. The number of significant kitna jayenge? 5. Number of significant numbers kitna jayenge? 5. Third, zeros after decimal are significant, means 14.100, 14.2100. ये जीरो क्या है मेरे सिग्निफिकेंट है. क्या वैल्यू हो जाएगी इसकी? 1, 2, 3, 4, 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स. इसके कितने हो जाएगी? 1, 2, 3, 4, 5, 6 सिग्निफिकेंट फिगर्स. ओके अंडरस्टैंड यहां तक आ रहा है समझ में? How many understood till this point? ठीक है. देखो चौथा और पांचवा बस इसके बाद आपको क्वेश्चंस हैं तो आप ध्यान से सुनना. ये देन यू हैव टू सॉल्व क्वेश्चंस नियरली 5-6 क्वेश्चंस. देखो डेसिमल के बाद जीरो होता है तो सिग्निफिकेंट होता है, लेकिन अगर डेसिमल नहीं है, सपोज आई हैव अ नंबर 16000, 192800, 1468000, दीज जीरोस आर नॉट इंक्लूडेड इन सिग्निफिकेंट फिगर्स. तो मैं सिग्निफिकेंट फिगर क्या होगा इसका? 2 रहेगा. इसका सिग्निफिकेंट फिगर कितना रहेगा? 4 रहेगा. इसका सिग्निफिकेंट फिगर कितना रहेगा? 4 रहेगा. तो डेसिमल के बाद के जीरोस इंक्लूड होते हैं, लेकिन अगर डेसिमल नहीं है तो जीरो इंक्लूड्स नहीं होते हैं. राइट. फोर्थ क्या है? 10^10 इज नॉट सिग्निफिकेंट. व्हाट 4 टेल्स? इफ आई हैव अ नंबर 10 × 10^7, सो इसको मैं सिग्निफिकेंट नहीं मानूंगा.
मेरे सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने रहेंगे? हाँ टू ही रहेंगे. अगर मैं लिखता हूँ 10.04 इंटू 10^21, तो 10^ सिग्निफिकेंट नहीं मानूंगा. सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने रहेंगे मेरे? 4. ओके, लास्ट दिस आई विल एक्सप्लेन लेटर. सी, अगर मेरा नंबर 0 से कम है, 1 से कम है, 1 से कम है, सपोज मेरा नंबर ऐसा है 0.0214, 0.648, तो पॉइंट डेसिमल से जो पहले वाले नंबर्स हैं, दीज नंबर्स नेट नेट दीज नंबर्स आर नॉट सिग्निफिकेंट. दे आर नॉट सिग्निफिकेंट. माय सिग्निफिकेंट नंबर्स आर हियर 3 एंड हियर आल्सो 3. नाउ वन स्टूडेंट इज आस्किंग नाउ यू हैव टू टेल मी स्टूडेंट्स. ओके, फर्स्ट आई एक्सप्लेन. देखो, जो नंबर रहता है न्यूमेरिकल नंबर, उसके लेफ्ट में अगर सब 0 है, आई डोंट इंक्लूड देम. 0021 सिग्निफिकेंट नंबर्स 2, पहले के 0s इंक्लूड नहीं होंगे. 00.21 2 सिग्निफिकेंट नंबर्स, ये नंबर इंक्लूड नहीं होंगे. इफ आई टेक 0.021 सिग्निफिकेंट नंबर्स 2, ये दोनों इंक्लूड नहीं होंगे. ओके, नाउ वन स्टूडेंट इज आस्किंग अ क्वेश्चन. Now one student is asking a question. 0000 6 7 7 0 0 0. Student silence. Okay, बताओ इसमें कितने significant numbers आएंगे? देखो, डेसिमल के बाद हो तो मानते, नहीं हो तो नहीं मानते. ये नहीं माना जाएगा, ये नहीं माना जाएगा. टोटल 3, 6 नहीं. 0006677.000. अगर डॉट है, फिर अगर आई पुट डेसिमल हियर, देन आई विल गेट 6. See, decimal के बाद 0 we can consider, but if we have 0 like this, we don't consider. So there is a difference between both of them. There is a difference between both of them. Okay. Now I ask you some questions. Now these are some numbers. ठीक है, यहां तक सबको समझ में आ गया? किसी को कोई doubt? Now take your time. I have given all these things here. Again, take your time and write number of significant figures here. 7098. See, this is second. Fifth repeat. See, 4. सी, नंबर्स तो हमेशा काउंट रहते हैं, लेकिन जब नंबर के बीच में 0 हो तो उसको भी काउंट करते हैं. तो देखो, 6.4 2, 6.40. अब देखो, डेसिमल के बाद में 0 काउंट होते हैं, 3. इसका कितना हो जाएगा? 4. 7.2 का 2. अब देखो, मेरे नंबर से पहले के 0, नंबर से पहले के 0 नहीं काउंट होंगे, ये 2 रहेगा. अब देखो, देयर इज अ डिफरेंस. 0.072 10.072, इसमें 2 रहेंगे, इसमें 5 रहेंगे. 1 2 3 4 5. अब देखो, 7.2 इंटू 10^7. अब देखो, 10^7 आई विल नॉट कंसीडर. दिस विल बी 2 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5. This will be 2.
इसका क्या होगा 4100 का? 2 होगा, क्यों? क्योंकि ये दो नंबर में कंसीडर नहीं करूंगा, डेसिमल नहीं है ये, नॉर्मल नंबर है 2। ओके, कितने बच्चों के समझ में आ रहा है कॉन्सेप्ट? हाउ मेनी आर अंडरस्टैंडिंग? इफ आर अंडरस्टैंडिंग प्लीज टाइप 1। ठीक है, इसका बताओ। टू, इसका बताओ। जीरो पॉइंट जीरो सेवन टू के 2 क्यों है? देखो मैं आई जस्ट कंसिडर दीज नंबर्स। देखो पहले क्या है, इसके पहले, इसके पहले सिर्फ जीरोस हैं, सिर्फ लेफ्ट साइड आई ओनली हैव जीरो, नो नंबर, देन आई रिजेक्ट देम, आई डोंट कंसिडर देम, इसलिए सिर्फ 2 आएगा। एनी नंबर 0.0046, 0.2814। अब देखो सब लेफ्ट साइड में अगर सिर्फ जीरोस हैं, डेसिमल है, सी देयर इज अ डिफरेंस, देयर इज अ डिफरेंस 46.000 या आई कैन एंड 0.0046, देयर इज अ डिफरेंस। इसमें डेसिमल के बाद जीरो है लेकिन नंबर है पहले, इधर नंबर ही नहीं है कोई, ओनली जीरोस आर देयर इन लेफ्ट, सो आई डोंट कंसीडर। तो इसका 2 हो जाएगा, इसका 5 हो जाएगा। ओके, इसका क्या होगा? फोर, इसका 1 2 3 4 5 6, इसका 4 कंसिडर करूंगा, 10 रेस्ट टू पावर नहीं करूंगा, 4, इसका 3, इसका 4, ये वाला 2, ये वाला 1, ये वाला 2, ये वाला 3। देखो 1 2 3 0 0 है, 1 2 3.00 में 5 रहते हैं, इसमें 3 रहेंगे। ओके, हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट? अगर आया तो प्लीज टाइप 1। चलो ठीक है, देखो अब हम अगर दो नंबर्स को, जयदीप क्या डाउट है बताओ? जयदीप क्या डाउट है? फिफ्थ पॉइंट, मतलब क्या 1 2 3 0 0, 1 4 6 0 0 0, व्हेन आई ट्रेलिंग जीरोस आफ्टर अ नंबर दे आर नॉट कंसीडर्ड। इसका सिग्निफिकेंट 3 रहेगा, इसका सिग्निफिकेंट 3 रहेगा। एग्जांपल इसमें कोई है, ये रहा, देखो 950 है, ये 0 हटा देंगे 2 आएगा। सिमिलरली इधर 1 2 3 0 0 है, क्या आ जाएगा? 3 आ जाएगा। आया जयदीप समझ में? चलो ठीक है, तो ये सिग्निफिकेंट फिगर्स, तो ये फर्स्ट पार्ट हो गया।
अब देखो अगर मैं दो नंबर को ऐड करता हूँ, सपोज 142 प्लस 14.2 प्लस 16.04, इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या हैं? तीन है। इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या हैं? फोर है। अब मैं जब ऐड करूंगा आंसर क्या आएगा? 30.24। लेकिन जब मैं एडिशन या सब्ट्रैक्शन करता हूँ, जब दो नंबर का, ये नंबर वन है ये नंबर टू है, वॉट आई विल डू, आई विल कंसिडर ओनली लीस्ट ऑफ दीज टू सिग्निफिकेंट फिगर्स। मतलब इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या है? फोर हो गए। लेकिन मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या है? मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या है? तीन है। तो मैं तीन ही कंसिडर करूंगा, वॉट इट विल बिकम? 30.2। दिस इज द आंसर। आई विल अगेन एक्सप्लेन। सपोज आई हैव टू नंबर्स 10.502, वन इज 10.1। इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं? फाइव। इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं? थ्री। इफ आई एड बोथ ऑफ देम माई आंसर विल बी वॉट? 20.602। बट ये दो नंबर जिनको मैंने ऐड किया, मिनिमम सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं? तीन है। तो आई विल कंसिडर ओनली थ्री एंड आई रिजेक्ट अदर टू। आंसर विल बी 20.6। ये आया समझ में? इसे वाई एम प्रोसीडिंग बिकॉज लाइट नहीं है, मुझे पता नहीं है हाउ मच माई लैपटॉप विल वर्क। मैं कुछ स्टोरी और कहानी नहीं सुना रहा हूँ, ठीक है? इट में क्लास में गेट ओवर बाय 10:30 ऑल्सो, मोस्ट प्रोबेबली इफ लाइट डोंट कम्स। ठीक है, नाउ आई आस्क यू अ क्वेश्चन, यू टेल मी द आंसर। आंसर बताना। 10.26 प्लस 21, वॉट विल यू आंसर? थ्री 1.26 होना चाहिए। इसके चार हैं, इसके दो हैं, ये दो हट जाएंगे, राइट? दो ही रहने चाहिए। आंसर 31। ये बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन, बहुत सिंपल है। दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस कम्स इन योर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, डायरेक्ट देखते ही मार्क करो आंसर बिना डरे। ओके, वन मोर। 3.1 प्लस 3.11 प्लस 3.111, व्हाट विल बी आंसर? थ्री सिक्स नाइन पॉइंट 3, 2, 1। बट मिनिमम कितना है? इसका टू सिग्निफिकेंट फिगर है, इसका थ्री, इसका फोर। इसका भी टू होना चाहिए, 9.3 आ गया। ओके, एक लास्ट। 10.45 माइनस 10, देखते हैं इसकी सिग्निफिकेंट फिगर कितनी है। फोर। इसकी सिग्निफिकेंट फिगर कितनी है? वन। ये जीरो तो काउंट होगा नहीं, तो क्या हो जाएगा? जीरो जीरो पॉइंट जीरो जीरो पॉइंट जीरो जीरो पॉइंट 4, 5। इसके कितनी सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं? इसके कितने हैं? इसके दो हैं। अब मैं क्या ले लूंगा? 0.04 ले लूंगा।
कितना को ये आया समझ में, कितना को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? ठीक है, जब मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लीकेशन में भी सेम कॉन्सेप्ट लगता है। देखो 1.4 इंटू, सपोज आई डू 1.4 इंटू 10 और आई से 1.4 इंटू 14, इसके कितने सिग्निफिकेंट है? दो। इसके कितने? दो। व्हाट शुड, व्हाट विल यू माय आंसर? 14 14 द 19.6 राइट। इसके कितने हो रहे हैं? तीन। तो मैं क्या करूंगा? दो ही लूंगा। क्या आ जाएगा आंसर? 19। सेम विद डिवीजन। सपोज आई डिवाइड 24 डिवाइड बाय, नाइट गेम, गुड न्यूज, इफ आई डिवाइड 24 बाय 5, इफ आई डिवाइड 24 बाय 5, लाइट अगेन वेंट, व्हाट विल बी आंसर? 4.8। नाउ सी, दिस इज टीचर 2, हियर आई एम 1। अब देखो 4.8 है, इसका कितना है? 2 है। तो मैं क्या इसको 4 लूंगा या 5 लूंगा? 4.8 को राउंड ऑफ करके 4.8 लूंगा या 5 लूंगा? 5 लूंगा। सिमिलरली 19.6 को आपने 19 दिया, एक्चुअली गलत है, 19.6 20 होगा। आई विल टेल यू द रीजन। इससे मैं न्यू कॉन्सेप्ट टच कर रहा हूँ, दिस मे बी द बिफोर ऑब्जेक्टिव, आई वॉन्ट टू कवर दैट कॉन्सेप्ट ऑल्सो, सो दैट आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग आए द कॉन्सेप्ट ऑफ राउंडिंग ऑफ, द कॉन्सेप्ट ऑफ राउंडिंग ऑफ। ओके, हाउ डू वी राउंड ऑफ नंबर्स? सपोज इफ आई वॉन्ट टू राउंड ऑफ नंबर्स, राउंड ऑफ, इफ आई वॉन्ट टू राउंड ऑफ, how do we round off numbers? See, whenever digit is more than 5, next digit, example 10.247, 10.6, 10.566, if I want to round off हेयर एट फोर्थ प्लेस, तो देखो ये ज्यादा है 5 से, क्या हो जाएगा? 10.25। अगर मुझे यहां पे राउंड ऑफ करना है, ये 10.6 से क्या हो जाएगा? 11। अगर मुझे कहां पे राउंड ऑफ करना है, सपोज यहां पे राउंड ऑफ करना है, क्या हो जाएगा? 10.57 राइट। बट इफ नेक्स्ट डिजिट is less than 5, example 10.444, 10.263, 10.2771, अगर मुझे ये डिजिट्स को राउंड ऑफ करना है, जस्ट वेट अ मिनट स्टूडेंट्स।
Students, just wait for 2 minutes. Okay, students, so you have solved this question. What will be, देखो less than 5 है तो कुछ change नहीं होगा, 10.44 ही रहेगा, ये 10.26 ही रहेगा, ये 10.77 ही रहेगा, ठीक है? तो देखो 5 से ज्यादा होता है तो increase होता है, 5 से कम रहता है तो increase नहीं होता. अब 5 होगा तो क्या करेंगे? Suppose I have number 10.35, 10.25, 10.15, 10.45. Now how we do? देखो जब 5, 5 odd के बाद रहता है, if it is after odd number, then I round off. It becomes 10.4. लेकिन जब even के बाद रहता है तो as it is रहता है. देखो 5 odd के बाद है तो round off होता है. Even के बाद है तो same रहेगा. So always remember, तो मैंने आपको तीन केसेस बताए. I told you three cases when less than 5, more than 5, equal to 5. Less than 5 में क्या होगा? Same रहेगा. More than 5 में क्या होगा? Increase by 1. और 5 में क्या रहेगा? Odd रहेगा तो increase by 1. Even रहेगा तो same रहेगा. एक लास्ट एग्जांपल, 10.44, ये 10.49 ये हो गया, 10.45, 10.35, तो ये हो जाएगा 10.44 ही रह जाएगा, ये हो जाएगा 10.5 हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा? अच्छा ऑड ये है, 3.5, ऑड क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा. और इवन क्या हो जाएगा? 10.4. ओके, कितने बच्चों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट? प्लीज टाइप 1. ओके, सो कैन यू प्लीज सॉल्व दिस क्वेश्चन? आई गिव यू 1 क्वेश्चन. 5 नॉट क्लियर. देखो तो 5 होता है, अगर 5 ऑड के बाद है, अगर 5 ऑड के बाद है तब ये देखो थर्ड सिग्निफिकेंट नंबर है, ये थर्ड सिग्निफिकेंट है, मैं थर्ड सिग्निफिकेंट में राउंड ऑफ करना है, थर्ड सिग्निफिकेंट में. अब देखो थर्ड के बाद क्या है मेरा? 5 है, ऑड के बाद 5 है तो 4 हो जाएगा. लेकिन देखो थर्ड सिग्निफिकेंट में राउंड ऑफ करना है, लेकिन 4 के बाद 5 है, इवन के बाद 5 है, 5 after odd, 5 after even. If I have 5 after even, I keep it the same. If I have 5 after odd, I increase by 1. Athar, vaya samajh mein? Theek hai. Wi-Fi. So it is 10.55. 10.55 will become 10.6. See, 10.55, अगर आपको यहां पे राउंड ऑफ करना है तो देखो क्या होगा, ऑड के बाद 5 है ना, तो 10.6 हो जाएगा. ठीक है, इन सबको थर्ड सिग्निफिकेंट डिजिट पे राउंड ऑफ करो. थर्ड मतलब क्या? ये थर्ड
थर्ड पे करो राउंड ऑफ, ट्राई करो, हो जाए तो बताना डन। ओके अटेंडेंस लेता हूँ मैं। हो गया आंसर, ये क्या हो जाएगा 7.36, ये क्या हो जाएगा 7.37, ये क्या हो जाएगा नेटवर्क की अनस्टेबिलिटी। एट पॉइंट थ्री इवन के बाद है, मुझे थर्ड डिजिट पे करना है, थर्ड पे तो टू के बाद फाइव है तो थ्री टू रह जाएगा, थर्ड सिग्निफिकेंट थर्ड ये है 9.44, 9.44 रह जाएगा, ये भी वही हो जाएगा। अब देखो ऑड के बाद फाइव है, ऑड के बाद फाइव है 15.8 हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा 15.8। कितनों को बना ये, हाउ मेनी अंडरस्टूड, बना या कितनों को समझ में आया? सेकेंड ऑल्सो डन, वेरी गुड, फर्स्ट भी ट्राई करो। सेकेंड सेकेंड के लिए यहां से राउंड ऑफ करो, ये क्या हो जाएगा 7.4, 7.4, 8.3, 9.4, 9.4, 16, क्योंकि 5 के बाद 7 है, ये भी 16, ओके फर्स्ट ये कितनों के सही है, हाउ मेनी गॉट दिस देम करेक्ट, फर्स्ट ऑल्सो डन। फर्स्ट मतलब डायरेक्ट यहां पे, देखो सेवन क्या रहेगा, सेवन हो जाएगा, ये सेवन हो जाएगा, ये हो जाएगा क्या एट, क्या हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा नाइन। अब देखो आप 15.75 को वन मत लिख देना, आप राउंड ऑफ कर रहे हो मतलब क्या उसके आसपास ही होनी चाहिए, 15.15 को आप 10 लिखो, 10 भाई, 16 भी सिग्निफिकेंट डिजिट 2 हो जाते हैं, आपको एक ही सिग्निफिकेंट डिजिट चाहिए, इसलिए तो जीरो रिमूव होता है, जीरो रखने से सिग्निफिकेंट डिजिट 1 ही रहता है, 15.75 भी क्या रहेगा 10। ये तो कितनों को समझ में आया, देखो राउंड ऑफ का मतलब क्या होता है, अब देखो मैं 10 को या फिर 15 को राउंड ऑफ करके 1 थोड़ी करूंगा, 15 और मैं सपोज मैंने अपने दोस्त को दिए
4,145 रुपीज। इसको राउंड ऑफ करेगा तो 100 करेगा, फर्स्ट डिजिट पे राउंड ऑफ करके 1 थोड़ी रख देगा। ये दोनों हटा के 1 कर दिया, मुझे 1 रुपया दे दिया। फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव को 20 नहीं कर सकते? नहीं नहीं ऐसे नहीं करते। देखो हमेशा याद रखना, जब भी मैं फर्स्ट सिग्निफिकेंट प्लेस में राउंड ऑफ करता हूँ, मैं सब बाकी सबको क्या कर देता हूँ, ये नंबर्स को जीरो कर देता हूँ, आगे के सारे नंबर जीरो कर दूंगा। Suppose I have, okay, you are telling this. You are telling five is after one. You are telling it will become two. Yes, it will become two. It will become 20. Correct. Odd ke baad 5 hai na? ऑड के बाद 5 है तो फिर बढ़ता है। करेक्ट, इट विल बिकम 20। बट सपोज मेरा होता 25.75, फिर ये 20 रहता है। हाउ मेनी अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट? ये लास्ट वाला सिवाय मेड दिस 20, डोंट मेक इट 2। और के बाद 5 है तो 2 कर दिया, नहीं 50, जीरो लगाओ, जीरो लगाओ। सपोज 175 है, कैन यू राउंड इट टू सेकेंड डिजिट एंड फर्स्ट डिजिट? कैन यू राउंड इट टू सेकेंड एंड फर्स्ट? सेकेंड मतलब दिस एंड फर्स्ट मतलब दिस। 175 को सेकेंड एंड फर्स्ट डिजिट पे राउंड ऑफ कर सकते? सेकेंड मतलब यहां पे राउंड ऑफ होगा, ऑड के बाद 5 है क्या हो जाएगा? 180। फर्स्ट के बाद है 1 के बाद 7 है, क्या हो जाएगा? 2 हो जाएगा, 200। और देखो इसके सिग्निफिकेंट फिगर्स काउंट करो, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स 2 है, इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स 1 है। 0 0 को काउंट, कितना को बना? ये वाला भी बन गया। हाउ मेनी गॉट दिस आंसर? किसी को डाउट है? यस साहिल, क्या हुआ? आप सेकंड देख के फर्स्ट तो लिख ही रहे हो, इसके लिए बट ये आपको सेकंड पे राउंड ऑफ करना है, तब थर्ड को देखोगे। राउंड ऑफ मतलब उसके आसपास की चीज, उसके आसपास। अब 175 को आप राउंड ऑफ करके 2 थोड़ी लिखोगे भाई, कॉमन सेंस लगाओ। वैसे ही इधर राउंड ऑफ करके आप इसको 18। अब राउंड ऑफ का मतलब क्या होता है? उसके आसपास की वैल्यू ना। 175 और 80 में बहुत फर्क है, तो जो बाकी वैल्यूज रहती है जीरो लगती है। राउंड ऑफ का मतलब ये होता है, इधर आप फर्स्ट पे राउंड ऑफ कर रहे हो। देखो डेसिमल होता है तो डेसिमल को आप एलिमिनेट, सी इफ यू आर डूइंग डेसिमल
यू कैन एलिमिनेट डेसिमल, डेसिमल मैंने उड़ा दिया, डेसिमल उड़ा दो, इतना फर्क नहीं पड़ता. इफ यू रिमूव डेसिमल इट डज नॉट मेक मच डिफरेंस. जैसे यहाँ पे अगर मैंने डेसिमल उड़ा भी दिया तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन डेसिमल के पहले वाले नंबर में बहुत फर्क पड़ता है. 18 और 180 में बहुत फर्क है. अगर आपके पास 15456 रुपीज है और मैं बोलता हूँ इसको राउंड ऑफ करो फर्स्ट प्लेस पे, तो आप इसको दो कर दोगे क्या? तो बाकी आपके रुपए कहाँ चले गए? फिर तो आपको बहुत नुकसान हो जाएगा. आपका इतना करेंसी था, इसको मैंने फर्स्ट प्लेस पे राउंड ऑफ करूँ, तो आप क्या करोगे? 20,000 करोगे कि नहीं? राउंड ऑफ 2 रुपए थोड़ी करोगे. आ रहा है नुपुर समझ में? जयदीप, नुपुर. वैसे 175 को करना है 7 के 5, चलो 2 हो जाएगा, ये 0 हो जाएगा. ठीक है, चलो. तो मैंने आपको राउंड ऑफ पढ़ा दिया, हमें मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन पे था, ये भी मैंने करवा दिया, राइट? ठीक है, कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं आपके पास. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 is telling 1, 5, 8, 0, 7 को मुझे राउंड ऑफ करना है थर्ड प्लेस पे. आई वॉन्ट टू राउंड ऑफ इट टू थर्ड प्लेस यहाँ पे, राइट? तो 8 के बाद 0 है तो 8 ही रह जाएगा, 158, और बाद के सारे नंबर्स 0 होंगे. ये मेरा आंसर होगा. आया सत्यम समझ में? राइट, ठीक है, सॉल्व करो. पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन बाय क्वेश्चन करेंगे. मुझे क्वेश्चन ऐसे लिखना, ABCD मत लिखो, ऐसे लिखो 1 का A या 1 का B या 1 का C या 1 का D, 2 का A, 2 का B, 2 का C, 2 का D, ऐसे मुझे समझ में आएगा. तो 2.331 प्लस 2.1 क्या हो जाएगा? 4.431. दो तक ही रहेगा, 4.4. आपका आंसर ए. अपनी स्पीड से करते जाओ, मैं धीरे चलूंगा, डोंट वरी. आपसे तो धीरे चलूंगा मैं. देखो इसमें क्या हो जाएगा, दो आंसर. देखो नंबर से पहले सारे 0 एलिमिनेट हो गए, डेसिमल के बाद के 6 के बाद के नंबर्स लूंगा, आंसर ये आएगा. थर्ड क्वेश्चन, कितने 3 सिग्निफिकेंट डिजिट्स है. ओके स्टूडेंट्स, एक बार थर्ड क्वेश्चन पे आओ. आपको इसकी सिग्निफिकेंट डिजिट्स 5 है, इसकी 4 है. अभी सब ध्यान दो, इसकी 5 है, इसकी 4 है, इसकी 3 है. अब आप जब सॉल्व इनको तीनों को ऐड कर दो तो आपका आंसर आता है 663.827.
आपको लेकिन कितने सिग्निफिकेंट डिजिट्स तक चाहिए? थर्ड सिग्निफिकेंट डिजिट तक। तब इसका आंसर क्या होगा? ये थर्ड सिग्निफिकेंट डिजिट है। तो देखो ये थ्री के बाद एट है राइट, तो मैं जब थर्ड सिग्निफिकेंट डिजिट तक लूंगा तो राउंड ऑफ करूंगा, 6 6 4। कितनों को समझ में आया थर्ड क्वेश्चन? लीस्ट वन कैसे है? ये 5 है, ये 4 है, ये 3 है भाई, ये 3 है, 3.301, 3 4 5, 3 आएगा, इसको राउंड ऑफ करूंगा 664। ओके फोर्थ इसमें कितनी है? 5, इसमें 1, इसमें 2, फोर्थ का है, वेरी गुड। आगे फोर्थ इसमें, इसको देख के सॉल्व करो, इधर 4 है, इधर 3 है, तो फाइनली मिनिमम लेते हैं तो कितना आ जाएगा? 3 आएगा, 6 का सी हो जाएगा। इसमें 4 सिग्निफिकेंट्स है, देखो एडिशन करो, सब्ट्रैक्शन करो, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, सबसे मिनिमम सिग्निफिकेंट आंसर में आता है। इसकी 3 है, इसकी 4 है, डिवाइड करोगे तो इसकी आएंगी 3। यूनिट नहीं, सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट फिगर्स, जैसे ये आपने निकाला इसका सिग्निफिकेंट फिगर 3 में, यूनिट तो अलग हो जाएगा, ये डेंसिटी हो जाएगा, यूनिट ग्राम पर सेंटीमीटर की, ये अलग चीज है। यूनिट की इंपॉर्टेंस नहीं है इसमें, वो डायमेंशनल एनालिसिस में आते, डेंसिटी है, मास अपॉन वॉल्यूम। 7th, देखो इसकी सिग्निफिकेंट डिजिट्स कितनी है? 2 है। इसकी सिग्निफिकेंट डिजिट्स क्या है? 4 है। आप देखो किस में सिग्निफिकेंट डिजिट्स 2 होगी, इन दो में से किसी एक में, राइट। फॉर्मूला क्या होता है? डेंसिटी इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम, वॉल्यूम इक्वल टू मास अपॉन डेंसिटी, डेंसिटी 210 अपॉन 7.981। डिवाइड करो, आंसर आ रहा है 26.3। So thank you students. So that's all for today. Just mark your attendance before, just write your name before leaving, and we'll meet next time. We'll finish this chapter. Error analysis अभी बच्चा है और dimensional का भी कुछ concept बच्चा है. I hope you are doing your sheets. मैंने sheets दी हैं. Today also I'll give you sheets from error analysis. Do that, okay? Yes, Jadeep, subjective method. So I am revising subjective method. If any students wants to revise it, you can be here.
Dimensions. Yes, I'll do. Those discussion I'll do. First I clear doubt of Jaydeep. Okay. Dimension analysis. I just opened it. Just wait a moment. I open this. Okay, Jaydeep, I'm sharing screen. If you are able to see, please let me know. Are you able to see screen? Okay, now I quickly solve one question. Energy, velocity, and time are chosen as fundamental quantities. Then dimension of surface tension will be. Surface tension is force upon length. Okay, what is dimension of surface tension? Dimension formula. Force upon length. 4 is m n t minus 2. Length is l. Becomes m t minus 2. Now see, if I write formula, surface tension is equal to energy ki power a, velocity ki power b, time ki power c. Right? If I take dimensional formula of both, the surface tension ka mt minus 2 ho jayega. Energy kya ho jayega? ml2 t minus 2 ki power a. Velocity kya ho jayega? lt minus 1 ki power b. Time ho jayega a ki power c. Jaydeep, understanding till here? I will see now. Mt minus 2 is equal to Ma L. This becomes 2A plus B. T becomes minus 2A minus B minus plus c. I compare. This l is 0 here. M and m. I compare power. The dimension analysis kya bolta hai? Dimension of left side and dimension of right side equal only. So see, m is equal to 1. Sorry. A is equal to 1. 2a plus b is equal to 0. So b is equal to minus 2. A1 ho gaya, b minus 2 ho gaya. Minus 2a minus b plus c equal to minus 2. Minus 2 plus 2 plus c is equal to minus 2. C equal to minus 2. I'll put what? I'll put now here. Surface tension is equal to a 1 a e b minus 2 a b ki power minus 2 e ki power minus 2. This is my answer. Aaya samajh mein? Jaydeep, understood? Or koi doubt?
कोई डाउट नहीं. ओके थैंक यू स्टूडेंट्स, प्रोसीड इन नेक्स्ट क्लास.